हेलो गाइस, वेलकम टू टेस्टी ट्रीट्स। कैसे हैं आप सब लोग। आज मेरे हस्बैंड ने कहा कि चलो आप लोगों को कैटल फार्म लेके जाता हूँ। तो मेरे साथ मेरी दो सिस्टर इन लॉज भी थी। यहाँ पे मेरा बेबी है, बाय बाय कर रहा है आप लोगों को। और जैसे ही हम कैटल फार्म पहुँचे तो वहाँ पे हमने जो है वो जानवर देखे। वो बहुत बहुत प्यारे थे, सेहतमंद थे माशाल्लाह। ये बबली कैटल फार्म है, ये हमारे घर से तकरीबन 45 मिनट्स दूर पे है। यहाँ पे मेरी सिस्टर इन लॉ देखें, यहाँ पे गाय को हाथ लगा दिया। मुझे तो बहुत डर लगा था, मैं करीब भी नहीं जा रही थी। फिर हमने 2-3 और जानवर खुलवाए। फिर मेरा बेबी बहुत तंग कर रहा था तो मैं गाड़ी में जाके बैठ गई। फिर वापसी में हमने जो है वो बिरयानी खाई है, हमारे घर के करीब ही मिलती है मामू बिरयानी। इतनी मज़ेदार थी ये, देखें आप लोग, इसमें से धुआं निकल रहा है, गर्मा गर्म मसालेदार। चलें ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।